अरे इधर देखिए, इधर से बाहर से कैसा दिखता है। बाहर का नज़ारा देखिए, बाहर का नज़ारा। और बाहर से भी दिखा दे रहा हूँ कैसा कैसा है। गाइस, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और मैं ऐसे ही नए नए वीडियो बनाता रहता हूँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। ठीक है, हमारी नई नई वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। ठीक है, ओके, मैं वीडियो को एंड करता हूँ। बाय।